अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। सो फ्रेंड्स, आज हम घर में हमारे लगाए थे मशीन एंड आपको जैसे पता है ये गर्मी का सीज़न चल रहा है एंड कोई बिस्तर ज़्यादा ओढ़ता नहीं है, इसलिए हम बिस्तर धुलने के लिए मशीन लगाए हुए थे एंड हम साथ साथ में ही घर के कपड़े भी जो निकलते थे वो धो देते थे मशीन में। तो अभी बिस्तरे हैं तो हम मशीन में धुल रहे हैं एंड मेरे अम्मी के यहाँ के भी है और मेरी नानी के यहाँ के भी मशीन में ही लगाए हैं बिस्तरे। तो कैसा लगा आपको हमारा छोटा सा आज का वीडियो, कमेंट में ज़रूर बताना। अल्लाह हाफिज़।